गुड्डू बेटा तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ, तभी मैं तुम्हें स्कूल ले जाऊंगा। अरे तुम तो जीप हो। अरे वाह तुमने सही जवाब दिया, अब गाड़ी में बैठो। अरे पिंकी अब तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ। अरे तुम तो ट्रेन हो। सही जवाब, अब तुम मेरे साथ घर चलो। मिंकू बेटा अब तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ। अरे तुम तो मॉन्स्टर हो। अरे वाह सही जवाब, चलो गाड़ी में बैठ जाओ। अरे चिंटू तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ। तुम्हें तो सभी लोग जानते हैं। रुको रुको अभी बताता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और कमेंट में आई लव यू पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा कि तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। तुम हो बस नहीं, प्लेन नहीं, जीप नहीं। ठीक है तो मैं पैदल